हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे ब्लॉग में। आइए आज हम अपना घर दिखाते हैं। चलिए। ये देखो, ये हमारा छोटा सा घर है। देखो, मेरी दादी यहाँ पर सरसों फैलाई हैं। इससे तेल निकाला जाता है। तब हम गरम गरम पूड़ी खाते हैं। यह मेरा पहला ब्लॉग है। आप सभी हमें सपोर्ट कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।